हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे चैनल में। आज हम आए सामरिया गोट फार्म में, जिनके ओनर का नाम है विनोद भाई। मिलते हैं विनोद भाई से और बातचीत करेंगे। आज हमारे उसका दिखाने वाले और क्या नई जानकारी देने वाले। नमस्कार विनोद भाई। नमस्कार जी, नमस्कार। आज हमारे उसका दिखाने वाले हो। आज अपने व्यूअर्स को दिखाने वाले पलाई का माल है, सिरोही अजमेरी गुजरी अपने पास अवेलेबल स्टॉक है, जो 35 बच्चों का अवेलेबल स्टॉक है। नेक्स्ट ईद पे तैयार करने वाले बच्चे हैं। अच्छा, ये आपके पास अभी लाइव स्टॉक अवेलेबल है पूरा? बिल्कुल लाइव स्टॉक अवेलेबल है और अगली कुर्बानी में तैयार हो गई? जी बिल्कुल। ये क्या रेट से देते हो? अपन की रेट की बात करें तो 270 रुपये पर किलो के हिसाब से अपन सेल करते हैं। 270 रुपीज़ पर के जी, 270 रुपये किलो के हिसाब से। बिल्कुल, बिल्कुल। क्या वजन का बॉडी वेट का माल है? अपने पास 25 से लेकर 30 के जो बच्चे हैं अपने पास available। 25 से लेकर 30 के जी वाला माल अभी अवेलेबल है? बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, तो जैसे कि आपके पास अभी कौन कौन सी नस्ल है इसके अंदर? अपने पास सिरोही अजमेरी गुजरी तीनों नस्ल अवेलेबल है। सिरोही गुजरी अजमेरी तीनों नस्ल इसके अंदर अवेलेबल है? बिल्कुल बिल्कुल। और भी जैसे कि नस्ल में आप काम करते हैं? जी, ऑल ब्रीड में अपना काम है। ऑल ब्रीड में काम है ना? बिल्कुल। तो ये तीनों नस्ल का अलग अलग रेट है कि एक ही रेट है? एक ही रेट है, 270 रुपये पर किलो के साथ। 270 रुपीज़ पर के जी के हिसाब से आपके पास रेट है। तो जैसे कोई नया फार्म स्टार्ट करता है, कोई कुर्बानी का नया स्टार्ट करना चाहता है, जी जी, तो उसके लिए आप क्या जानकारी देंगे कि इस टाइप का माल सही रहता है? देखो सबसे अच्छा ये अच्छे बच्चे से स्टार्टअप करो जो ईद पे तैयार होने हो सके। मतलब 25 से लेके 30 किलो का बच्चा लेके जाओ, ठीक है, उसको अच्छे से पालो और वही चीज़ आप सिरोही अजमेरी गुजरी के अंदर करो, सबसे बेस्ट रहेगा। अच्छा अच्छा जी बिल्कुल। ये नस्ल अच्छे ग्रोथ भी अच्छी करती है, वजन वेट भी अच्छा है इनका। प्रति महीने 5 किलो से 6 किलो वजन है प्रति महीने। जी बिल्कुल। चलो, बहुत अच्छी बात है। तो जैसे कि इस टाइप का स्ट्रक्चर में जो बड़े बड़े बकरे बनते हैं, जो कुर्बानी में बनते हैं, जी बिल्कुल। इस टाइप का बकरे बनाने के लिए आप क्या जानकारी देंगे? क्या खिलाना पिलाना चाहिए, कैसे? देखो अपन इस टाइप के बच्चे को बड़े अच्छे वेट गेन करने के लिए अपन देखो सर्दी में जैसे देसी अंडे हुए, तेल हुआ, बाजरा हुआ उबाल के, ऐसे मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो अपन को दे सकते हैं। बाकी अपन कॉल करके या फिर फार्म विजिट करके और पूरी डिटेल से जानकारी ले सकते हैं, कोई इशू नहीं। अच्छा, तो जैसे कि कोई नया फार्म स्टार्ट करता है तो उसको पूरा वैक्सीन करके देते हो? जी कि बिना बिल्कुल, वैक्सीन? पीपीआर, एफएमटी, ईटी तीनों वैक्सीनेशन अपन कंप्लीट करके देते हैं। यहाँ से सारे कुछ अपने को फॉर्मेलिटीज़, मेडिकल प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से सारी कुछ फॉर्मेलिटीज़ अपन कंप्लीट करके देते हैं। अच्छा अच्छा, जी बिल्कुल। चलो बहुत अच्छी बात है। तो ट्रांसपोर्ट की सुविधा आपके पास अवेलेबल है? ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्ट सुविधा अवेलेबल है। किसी भी भाई को चाहिए तो अपने से पहले कांटेक्ट करें, ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्ट अवेलेबल करवा देंगे। अच्छा, तो जैसे कि एक बात बताइए कि कम से कम क्वांटिटी कितना ट्रांसपोर्ट करोगे? अपन कम से कम 15 से 20 जानवर तो होने ही चाहिए। कम से कम 20 एक जानवर तो होना चाहिए बिल्कुल, ताकि अपन ट्रांसपोर्ट कर पाए। बिल्कुल बिल्कुल। तो कहाँ पर इंडिया के कौन से कोने कोने तक आप करते हो? ऑल ओवर इंडिया अपना ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। अच्छा, ऑल मतलब कहीं से भी मंगवाए इंडिया के कोने से, बिल्कुल बिल्कुल। वहाँ पर ट्रांसपोर्ट कर दोगे? जी। चलो अच्छी बात है। तो आपका एड्रेस लोकेशन बता दो। अपना एड्रेस है राजस्थान अजमेर। अजमेर बस स्टैंड से 6 किलोमीटर दूरी, अजमेर रेलवे स्टेशन से 7 किलोमीटर दूरी, जनाना हॉस्पिटल, सिक्कर रोड। चलो बहुत अच्छी बात है। तो ये थी कुछ जानकारी सामरिया गोट फार्म के ओनर के बारे में। तो ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि अब तक नई जानकारी से हम लाते रहेंगे। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में। कमेंट सेक्शन में बताइए किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।